कैसे आज हम लोग जा रहे हैं कैटल फार्म। तो गाइस कैटल फार्म हम लोग ने नहीं देखा, आप लोग ने देखा होगा, मुझे पता होगा। तो हम लोग अभी कैटल फार्म चले, आपको दिखाएंगे प्यारे प्यारे जानवर और बहुत से क्यूट से जानवर। तो चले अभी हम लोग कैटल फार्म चलते हैं। कैसे हम लोग कैटल फार्म पहुंच चुके हैं। ये आप इन लोगों का लोगो देख सकते हैं। तो फुल सिक्योरिटी के हम लोग साथ हैं, यानी कि हम लोग देखिए ना गार्ड के साथ ही है, यानी कि ऐसे ही बता रहा हूँ, ऐसे ही मजाक करो। इतना बड़ा यूट्यूबर नहीं हूँ, सब्सक्राइब करो तो यूट्यूबर बनूंगा। चलो सब्सक्राइब कर दो। ये देखो भाई बकरे भी आ चुके हैं। तुम लोग सब्सक्राइब करते नहीं हो, फायदा क्या ब्लॉग बनाने का, तुम लोग सब्सक्राइब नहीं करते। ये देखो धुम्मे भी देख लो, और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आप लोग को पूरा कैटल फार्म दिखाएंगे और आपको गाय चला के दिखाएंगे सीधा। आपको मैंने बकरीद का ब्लॉग नहीं बनाया था क्योंकि मुझे तो क्या कहते हैं एडिटिंग करने में, अभी मुझे एडिटिंग अल्हम्दुलिल्लाह करने आ चुकी है। तो चले अभी हम लोग गाय के पास चलते हैं। तो ये देखो भैया अभी इसके साथ पता नहीं क्या करता है। ये देखो प्यूं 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 चीनी में बताते हैं यार। चलो अभी सीधे गाय के पास चलते हैं। तो गाइस अभी हम लोग गाय के पास पहुंच चुके हैं। ये देखो ये कीमत गेस करो हम लोग गाय, ये देखो यो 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 हाँ लड़के हाँ अपना भी कैटल फार्म आ चुका है। ये देखिए कौशल कैटल फार्म है, यहाँ पे सारे कैटल फार्म है। ये देखिए चले अभी हम लोग चलते हैं। गाइस ये देखें हम लोग अंदर भी पहुंच चुके हैं। ये देखो हम लोग अंदर भी पहुंच चुके हैं, लोग बैठे हैं और हम लोग अंदर पहुंच चुके हैं। शायद हम लोग को चला रहे हैं। ये देखिए मैं आपको बता रही हूँ। और ये तो भाई मना करूँ गरीब भाई आप कैसे? मैं ठीक हूँ, आप कैसे बेटा? तो कौशल भाई कैसे आप माल बेचते हैं? ये बिल्कुल बेचते हैं। कितने के? कितने के? बहुत महंगे। चेहरा दिखा दिया। ये वाले कितने के? ये वाला 25 लाख। कितने का? 25 लाख। 25 लाख माशाल्लाह, बहुत अच्छे जानवर हैं। आप लोग कौशल पे आए ले, जैसे ऑपरेटिव पे में आप लोग खाना खाने आए थे, वैसे भी आप लोग यहाँ पे भी ले।